जमीन पे उतरेंगे। लेकिन इस लोकसभा चुनाव में भी हम जमीन पे तो उतरे। हमने इंडिया गाड़ी को सपोर्ट किया। और अगर आपने देखा होगा, सत्रह मई को बीकेसी में जब इंडिया गाड़ी की जॉइंट रैली हुई, जिसमें आ, हमारे माननीय शरद पवार जी थे, मलिक अर्जुन खरगे जी आए थे, उद्धव उत्थाप बीजेपी ने हमसे चुरा लिया इंडिया अलायंस से चुरा लिया परिस्थिति आज ऐसी लेवल वर गेली आहे की स्वतः शिंदे साहेब सरकारचे बजेट अनाउन्स करतात फक्त प्रमोशन प्रमोशनसाठी अडीचशे कोटी द्या प्रमोशनसाठी अॅडवर्टिजमेंट साठी तर हे लायके

शिंदे ने, ने जो 270 करोड़ का एडवर्टाइजिंग बजट लगाया है उस बजट के लिए कोई नाम देना था इसलिए स्कीम निकली है लड़की बहन लड़का भाव कोई लड़का नहीं है इनके लड़के बस गुजरात के लोग हैं और ये गुजरात के लोगों के लिए काम करेंगे यहाँ पे बस करप्शन करेंगे तो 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 तो

बहुत जरूरी बात है कि ये हम समझे कि जो गरीब किसान मेहनत करता है और उसको एमएसपी नहीं मिलता और वो खुदकुशी करता है वो ज्यादा से ज्यादा उसमें मराठा है इतनी गरीबी की हालत में मराठा समाज आज जूझ रहा है जैसे ओबीसी समाज जूझ रहा है जैसे एससी अच्छी जूझ रहा है वैसे मराठा समाज भी जूझ रहा है महाराष्ट्र में कास्ट सेंसस होना बहुत जरूरी है जिसमें उसमें एनालाइज किया जाए कि सोशियो जाए लेकिन हर पार्टी आती है का महाराष्ट्राला राज ठाकरे साहेब

यांसर् बाकी पक्षांची काहीच बोलणं झालं नाही आहे जे काही डिस्कशन होती ते लोकसभापर्यंत होती लोकसभेच्या नंतर इंडिया अलायन्सची कुठलेही राज्यात मुंबई असो महाराष्ट्र असो की हरियाणा असो त्याच्याबद्दल काहीही डिस्कशन झाले नाही आहे ते नॅशनल लेव्हलचे डिस्कशन असतात नाही ते बोलणं चुकीचं आहे इंडिया अलायन्स स्वतः उद्धव ठाकरे उद्या बैठकीला दिल्लीला जातं आहेत तर आम आदमी पार्टी एका भाग नसेल हे स्पष्ट आहे का स्पष्ट अरविंद केजरीवाल जी के अरेस्ट के खिलाफ तो इंडिया अलाइंस के सारे साथी हमारे साथ हैं और हम उनके साथ हैं बीजेपी को हरा महाराष्ट्रामध्ये गुजरात घेऊन गेले आहे महाराष्ट्राची जनतेसाठी काहीच नाही आहे महाराष्ट्रात गुजरात पाठवना साथी महाराष्ट्र आता तैयार है। मैम लेकिन आप जो बता रहे हैं कि आपके जो 10 लाख मिलियन से आपसे आपको वोट है, तो क्या इसका मतलब ये नहीं होता कि वो बीजेपी को मतलब पहले बिल मिलेगा, वहाँ विकास लाड़ी के वोट कट जाएंगे? बीजेपी के वोट कट जाएंगे, उनके वोटर शिक्षण या देशातले ओबीसी मध्ये येतात सीख या देशातले ओबीसी मध्ये येतात ओबीसी तुम आरक्षण द्या या गोष्टीला ना अर्थ नाही कारण सुप्रीम कोर्टाने ऑलरेडी ही गोष्ट टर्न डाऊन केलेली आहे दुसरा भारताच्या न्यायिक इतिहासामध्ये कधीही न घडलेला एक प्रकार घडलेला कस्टडी मध्ये ठेवण्याचे जे अधिकार आहे ते फक्त त्या माणसाला इंट्रोगेशन करण्यासाठी आहे की अजून कशासाठी याच्यावर सात सुप्रीम कोर्टाच्या जजेस बेंच तयार झालाय अरविंद केजरीवालांना जामीन देताना जर ऐतिहासिक गोष्ट या देशाच्या सर्वोच्च न्यायालयाने केली असेल तर ती ही केली की सात जजचं एक घटनापीठ तयार केलं आणि एजन्सीज अरेस्ट करण्याची गरज आहे का मला वाटतं अरविंद जी तर सुट्टीला परंतु याचा फायदा या संपूर्ण भारत देशाला जाऱ्याच्या राहणार नाही धन्यवाद पण इथे उपस्थित स्टेजवर मुंबई आम आदमी पार्टी प्रदेश कमिटीचे तर्थ सगळे सदस्य आहे आमचे कार्यकर्ते आप आप जॉइंट आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस आने वाले असेंबली इलेक्शंस को हमने ली है। जैसे कि कि जानते हैं आम आदमी पार्टी अगर देखा जाए तो इस का सबसे बड़ा है, में अगर देखा जाए तो. एक पार्टी जो बस दो हजार बारह में स्थापित वो पार्टी दो राज्यों में सरकार बना चुकी है अन्य दो राज्यों में एम बना चुकी है अलग अलग राज्यों में ग्राम पंचायत लोकल इलेक्शन में हस्तक्षेप कर चुकी है और इस देश की तीसरी सबसे बड़ी रेकग्नाइज पार्टी का दर्जा मिल गया है हमें जाहिर है जब इतनी वाले भी बड़ी तेजी से काम करते हैं तो हमारे जो अध्यक्ष हैं हमारे जो पार्टी के कन्वीनर हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं अरविंद केजरीवाल जी आज जेल में हैं। इतनी विचित्र किस्म की मतलब स्टोरी है कि के केस में कभी बेल नहीं मिलती बेल बस दो सूरतों में मिलती है या तो ईडी कह दे कि बेगुनाह है या ईडी कह दे कि हमें आपत्ति नहीं लेकिन ईडी ने कभी भी कुछ नहीं कहा तो कोर्ट ने अपने आप से ये बात मानी कि ईडी अपोज कर रही है बेल लेकिन फिर भी हमें इस तथाकथित शराब घोटाले में कोई भी तथ्य नहीं दिखाई दे रहे इसलिए हम अरविंद केजरीवाल जी को जमानत दे रहे हैं लेकिन आज देश की व्यवस्था ऐसी है कि जमानत मिलने के बाद भी अरविंद केजरीवाल जेल में है क्योंकि हमारी होम मिनिस्ट्री एजेंसीज़ का दुरुपयोग करना बहुत अच्छे से जानती है उनको जैसे ही लगा कि के ईडी केस में कोई दम नहीं है इनको राहत मिल जाएगी कोर्ट से, तो उन्होंने सीबीआई का केस डाल दिया और अभी सीबीआई केस में हमें जमानत के लिए वापस शुरू से पूरी हमारी कार्रवाई शुरू हुई है हमें यकीन है वहां पर भी उन्हें जमानत मिल जाएगी जमानत कि जो लोगों ने हम पे इल्जाम लगाया कि हमने पैसे लगाए उनकी बीजेपी के साथ, साथ थी, या तो वो एनडीए के खुद उम्मीदवार थे नेता थे या फिर उनको जेल हुई और वो एनडीए बीजेपी सरकार के सेंट्रल गवर्नमेंट के अप्रूवर बनके उन्होंने हमारे ऊपर इल्जाम लगाया और जिन लोगों ने इल्जाम लोगों को सेहत देना लोगों को शिक्षा देना लोगों को पानी देना लोगों के बुरे वक्त में काम आना ये काम बस आम आदमी पार्टी कर रहे 2014 में